of the last lecture that I have completed on the basis of chapter 1 that was totally about the beginning of revisions. And now in this chapter, this is the chapter number 2 that is totally based on the rise of English East India Company. So this chapter will be basically based on the coming, the advent of Britishers, and then how they started ruling over the India and how they conquered different parts over India. I have divided this video into totally 4 parts. The first part will contain all about that how there were not only Britishers as a only foreigner come. Means the Britishers nahi the jo India aaye the as a trader, but unke saath mein kuch 4 aise log the as a European jo India mein trade karne ke liye aaye the. Theek hai, lekin unme se Britishers kaise ek supreme power bani, iske upar hamara part 1 hoga. How Britisher became supreme power. How Britisher became supreme power, this will be our part 1. And then in the part 2 we will learn about that how Britishers started conquering different parts of India, different territories of India using indirect and direct method. So there are 2 methods that we will discuss in part 2. So in part 2 that we will discuss about the conquest. And in part 3 we will discuss about the 3 important pillars of British administration, that were army, judiciary, as well as it was civil exams that were started by the Britishers. So even in the part 3 we will learn about their 3 administrative pillars. So let us begin with our very first topic, that is how Britishers became supreme power among all the European traders or the foreign traders that came India to trade. So let's begin with the first part. So let's see what's the main topic here. So we have 4 European companies who came over India and started trading. And after trading, they very slowly they were trying to conquer India and develop their political power. Okay, so let's see. Let's begin with. So, kitni companies thi? Pehli thi Dutch East India Company. Dutch East India Company. दूसरी कंपनी का नाम था फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी. ईस्ट इंडिया कंपनी. थर्ड वन पोर्टुगीज. ओके, they came everywhere and they started trading.
Even in America, they have ruled there many people. Even the American people does work for European. So they are just the starter of everything. So let's begin with here. So Dutch East India Company की प्रेजेंस East India Company थी, Portuguese थे, British East India Company थी. अब हम लोग को बात करनी है कि ये सब आई तो थी, लेकिन इनमें से सिर्फ Britishers ने ही supreme power कैसे ले ली? इन्हीं लोगों को supreme power कैसे मिली? तो अब बात करते हैं कि पहले सबसे पहले जो आई थी वो हमारे आए थे डचेस, ठीक है. फिर पोर्टुगीज आए, फिर फ्रेंच आए. फ्रेंच और ब्रिटिश मिनिमम सेम टाइम पे आए, ठीक है. अब इंग्लैंड क्या था, यूरोप में एक कंट्री थी इंग्लैंड, जहाँ से रिलेट करती थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी. ये सब अलग अलग कंट्रीज से थी, यूरोप की, यूरोप जो कॉन्टिनेंट है उसी के अलग अलग कंट्रीज से ये कंपनी बिलोंग करती थी. ब्रिटिश वहाँ की एक कंपनी थी. अब उस कंपनी में क्या था, ये एक बहुत छोटी कंपनी थी, ठीक है, जो इंडिया में ट्रेड करना चाहती थी. ये इंडिया में ट्रेड करना चाहती थी. अब क्या हुआ, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंग्लिश इंग्लैंड की क्वीन से एक चार्टर साइन कराया, एक एग्रीमेंट साइन कराया. इंग्लैंड की क्वीन कौन, एलिजाबेथ से एक चार्टर साइन कराया. क्या साइन कराया, एक चार्टर साइन कराया जिसमें ये लिखा था, शी वाज आल्सो अलाउइंग देम टू डू सो. इसमें क्या था कि इंग्लैंड से सिर्फ हमारी कंपनी इंडिया में ट्रेड करने चाहिए और किसी कंपनी को परमिशन नहीं मिलनी चाहिए, ठीक है. तो इससे उन्हीं का प्रॉफिट था और कंपनी ने भी उन्हें बहुत सपोर्ट किया, जिसकी वजह से वो सारे वॉर्स जीत रहे थे. द गवर्नमेंट वॉज वेरी मच प्रोवाइडिंग देम विद एवरीथिंग प्रॉफिट दे नीड, ठीक है. तो अब क्या हुआ, इंग्लिश मतलब इंग्लैंड की जो क्वीन थी एलिजाबेथ, उनसे एक चार्टर साइन कराया कि इंडिया से मतलब इंग्लैंड से सिर्फ वो इकलौती कंपनी होगी जो ट्रेड करेगी. और इसीलिए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बहुत स्ट्रांग बना दिया था. अब वहाँ पे जाने का, ठीक है, उन्होंने गवर्नमेंट से ये हाथ इसलिए मिला रही थी क्योंकि उन्हें मनी चाहिए. वहाँ से इंडिया जाने के लिए बहुत सारे अमाउंट ऑफ मनी की ज़रूरत है क्योंकि शिप्स भेजी जाएंगी. अगर शिप कहीं और जगह चली जाती है या वहाँ पे फूड उसके किसी भी नेचुरल डिजास्टर से लॉस हो जाता है तो वो सब मिल बांट के उनका हो जाएगा काम, ठीक है ना. इसीलिए ये चीज़ उन्होंने गवर्नमेंट के साथ की थी मिल के. और साथ में शिप्स में बहुत सारा मनी लगाना पड़ता है. सो नाउ लेट्स बिगिन. तो चार्टर साइन करा लिया. अब ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया बनी कब थी, 1600 में. नाउ लेट्स सी व्हाट्स रिटन इन बुक, एवरीथिंग वी हैव डिस्कस्ड अबाउट. लेट्स सी, लेट्स रीड द बुक्स आल्सो बिकॉज़ आई एम प्रेफरिंग हियर रेफरेंस बुक एंड द टॉपिक इज सेम इन द एनसीईआरटी आल्सो बट आई एम प्रेफरिंग हियर द रेफरेंस. ओके ओके, सो लेट्स बिगिन दिस टॉपिक इन आवर नेक्स्ट वीडियो. So let's read the reference here. So what's written here, let me read this. So it's written here, in search for sea route to India, the British, French, Dutch and Portuguese came to revile each other. ये दोनों आपस में लड़ रहे थे और इनमें से जो supreme power बनी वो कौन थी, British थी, ठीक है. जो British amount at victorious and it ruled over 200 years in India. Over 200 years. Correct? This is the main thing because they ruled for a vast period of time, even more than any Indian ruler. Next thing given, that English East India Company was formed in 1600 with charter from Queen Elizabeth I, granting it the sole right to carry trade in East. मतलब यही चीज़ जो मैंने समझाई कि Queen Elizabeth से इन्होंने एक ऐसा agreement या कह सकते हो charter sign कराया था 1600 में जब ये company form हुई थी, ठीक है, जिसमें लिखा था कि इनका अकेला सोल राइट होगा टू ट्रेड, टू कैरी ट्रेड ग्रुप इन इंग्लैंड टू कंप्लीट द ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है. अब इंग्लिश इस्टेब्लिश्ड योर कंपनी फैक्ट्रीज इन डिफरेंट प्लेसेस. इन्होंने अलग अलग जगह इस्टेब्लिश की थी, जैसे हो गई मसूलीपट्टनम, पटना, कालीकट, गोविंदपुरी, ये सब जो जगह है ना यहाँ पे इनकी कंपनीज इस्टेब्लिश की इन्होंने, ठीक है. अब इनको राजाओं ने कैसे फेवर दिया, आओ आप कैसे देखते हैं और फिर हम लोग बात करेंगे अलग अलग कंपनीज के बारे में कि ये आई कैसे और चली कैसे गई. फ्रेंच का टॉपिक थोड़ा बड़ा हो सकता है, बड़ा इसलिए होगा क्योंकि इनमें हम लोग को कार्नेटिक वॉर भी पढ़ना पड़ेगा. कार्नेटिक तीन वॉर हुए थे और इसमें कैसे फ्रेंच हार गए ये चीज़ देखना बहुत इंपॉर्टेंट है. तो आगे और पढ़ लेते हैं.
तो क्या लिखा है कि कालीकट गोविंदपुरी इन दोनों ये दोनों बाद में जोड़ दी गई थी, जिन्हें मिला के बाद में कलकत्ता बना दिया गया था जो अब कोलकाता बोला जाता है। और इनकी जो फैक्ट्रीज हैं वो अलग अलग जगह हैं। ये सब फैक्ट्रीज के नेम मैं अभी लिखवा दूंगी, जस्ट वेट फॉर सम टाइम। और अब हम लोग बात करते हैं कि 1691 में बंगाल 1691 में क्या हुआ औरंगजेब ने। या तो बंगाल की बात है, तो 1691 में औरंगजेब ने क्या किया, औरंगजेब ने जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी है उसे ड्यूटी टैक्स देने से बंगाल में मना कर दिया। यू आर एक्सट्रीमली फ्री, यू डोंट नीड टू पे द ड्यूटी टैक्स इन बंगाल फॉर एनी काइंड ऑफ ट्रेड, करेक्ट। नाउ देन इन 1717 फारूक शियार वाज वन मोर रूलर, ही आल्सो अलाउड दैट डोंट गिव ड्यूटी टैक्स, यू कैन कैरी आउट योर ट्रेड इन सूरत, इन सूरत गुजरात, करेक्ट। सो ही आल्सो दैट द सेम and it was completed here Gujarat in Deccan, and here we are over with their companies established. Then they Aurangzeb and Farrukh Shiar has given them the sole right that you don't have to pay any kind of duty tax. And now the next topic that we are going to study is